हेलो गाइस, राम राम। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। तो आज आप देख सकते हो मौसम बहुत बड़ा सुहाना है। रिमझिम बारिश बरस रही है। आज को मौसम को देखकर ऐसा लग रहा है कि अभी सावन भादवा चल रहा है। अभी ट्रैक्टर को देख सकते हो, धूप रहा है सारा। ऐसा मौसम तो सावन भादव में नहीं होता है। और अब किसानों का घास कर रहा है। कंपेन लगाई थी, 1.5 घंटा चली, उसमें आज बारिश आ गई तो 10-12 बारह रहेगी। क्या कर सकते हैं हम, जब भगवान ही साथ नहीं दे सकता तो आप और हम दोनों मिलकर तो क्या ही कर सकते हैं। जय हिंद।